एक फकीर ने कुत्ते से कहा कि तू वफादार तो बहुत है मगर तीन चीजें बहुत गलत करता है। पहला, तू दीवार पर पेशाब करता है। दूसरा, तू भिखारी को देखकर भौंकता है। और तीसरा, रात को भौंक भौंक के लोगों की नींद खराब करता है। इस बात पर कुत्ते ने बड़ा ही प्यारा जवाब दिया। कुत्ते ने कहा कि मैं जमीन पे पेशाब इसलिए नहीं करता क्योंकि वहां बैठकर किसी रब के बंदे ने रब का सजदा किया होगा, और भिखारी को देखकर इसलिए भौंकता हूँ क्योंकि वो ईश्वर को छोड़कर इंसानों से मांगता है, और रात को भौंक भौंक के लोगों की नींद इसलिए खराब करता हूँ क्योंकि गुनाह कर कर गफलत की नींद सोने वाले इंसान कभी उस ईश्वर को भी याद कर ले जिसने तुझे इतना सब कुछ दिया है।